सब्सक्राइब कीजिए कंप्यूटर जीके को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो स्वागत आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल कंप्यूटर जीके के अंदर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे ग्रुप डी एग्ज़ाम के बारे में 2018 का। उसमें जीके जो है आपकी नहीं आएगी और हम डिस्कस करेंगे कितने नंबर का कौन सा सब्जेक्ट आएगा आपके रेलवे ग्रुप डी के सिलेबस में। सो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते देखते इसका सिलेबस क्या है। और ये आपकी बार चेंज हो गया, जीके नहीं आएगी, आपकी करंट अफेयर आएगी। सो जीके आप लर्न मत कीजिए। काफ़ी कुछ लोग कमेंट करके पूछ रहे थे कि जीके आएगी या नहीं आएगी, तो मुझे लगा कि मैं वीडियो बनाकर आपको अच्छे से डिटेल में समझाऊं। और आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाया करे। और हमारे चैनल पर रेलवे ग्रुप डी की प्रिपरेशन चल रही है। आपको जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए आप कमेंट करके बता सकते हैं, आपको वीडियो प्रोवाइड करा दी जाएगी। सो देखते हैं कि ये इसका सिलेबस, ये सब्जेक्ट क्या है और कितने कितने नंबर के आपके जो हैं सब्जेक्ट आने वाले रेलवे ग्रुप डी के एग्ज़ाम में। सबसे पहले हम बात करें तो लेटेस्ट ये रेलवे ग्रुप डी एग्ज़ाम पैटर्न की हम बात करें तो ये 2018 में ये आपका एग्ज़ाम जो है ये ऑनलाइन होने वाला है, सीबीटी बेस्ड होने वाला है। टोटल आपके 4 सब्जेक्ट होंगे एंड आपकी ड्यूरेशन जो होगी वो 90 मिनट होगी एंड 100 मार्क्स का जो है आपका ये पेपर होगा। सो आप बात करते हैं मैथमेटिक्स जो है आपकी आएगी 25 मार्क्स की एंड जनरल साइंस आएगी आपकी 30 मार्क्स की एंड जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग जो है आपकी 25 मार्क्स की आएगी। एंड आपकी ये जीके में सिर्फ आपका करंट अफेयर आएगा और आपका कुछ नहीं आएगा। आप सिर्फ करंट अफेयर अपना कीजिए। आपकी करंट अफेयर ये मान के चलिए आपकी 20 मार्क्स की जो है करंट अफेयर आएगी ये रेलवे ग्रुप डी के एग्ज़ाम में। ये था आपका सिलेबस, ये आपके सब्जेक्ट है। सिलेबस पर मैंने फुल डिटेल दी हुई है, आप वीडियो देखना चाहते देख सकते हैं। ये आपके सब्जेक्ट है, मैंने मार्क्स आपके बता दिए कितने कितने मार्क्स तक क्या आएगा। सबसे ज़्यादा मार्क्स के आने वाली है आपकी साइंस, फिर आप ये तो इक्वल मार्क्स के हैं। एंड आप करंट अफेयर अच्छे से कीजिए। करंट अफेयर जो है इतना बड़ा टॉपिक नहीं है। करंट अफेयर से आपके करंट के क्वेश्चन आएंगे, वो आपको जो है 20 मार्क्स के होंगे। और नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड कराऊंगी कि ये रेलवे ग्रुप डी की जो है आपकी सैलरी कितनी होती है, उसमें फुल डिटेल आपको मैं दूंगी कितनी सैलरी होती है एंड कितना डिडक्ट होता है, उसमें पीएफ कितना मिलता है, आपको डीए कितना मिलता है, एवरीथिंग मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। एंड आपको किसी और टॉपिक को वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए एंड आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हमारे चैनल पर आपको ऐसी ही वीडियो प्रोवाइड कराई जाएगी। सो तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय बाय।